अरे आज स्टॉर्म बहुत तेज है। हाँ, आज किसी आउटडोर मशीन पर गिरूंगी। अगर लाइटनिंग एसी पर गिर गई तो फिर मैं तुरंत बर्न हो जाऊंगा। मैं आ रही हूँ। अब तो कूलिंग बंद है। रिलैक्स, मैं हूं ना। वाह, सिस्टम सेफ है। प्रॉपर अर्थिंग और लाइटनिंग अरेस्टर आउटडोर मशीन्स को लाइटनिंग डैमेज से बचाते हैं। रिलैक्स, मैं हूं ना। वाह, सिस्टम सेफ है।